हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक। आज की वीडियो जो है एक नई सीरीज ऑफ वीडियोस से कनेक्ट होने वाली है, जिसके बारे में फर्दर बात करूंगा, क्योंकि जब प्रोडक्ट देखोगे तो आपको खुद ही समझ आ जाएगा कि क्या स्पेशल सीरीज है और हम क्या करने वाले हैं। एक नया लेटेस्ट प्रोडक्ट लॉन्च हुआ है ये, और आज हमने इसी से रिलेटेड सील तोड़नी है। एक नहीं, गेम की नहीं, गेम तो वैसे बहुत प्यारी है, इसका भी आप बारे में अगर चाहेंगे तो मैं आपको डिटेल में बता पाऊंगा। लेकिन इस गेम के साथ लॉन्च हुई थी बहुत ही स्पेशल, क्योंकि ये लेगो की गेम है, लेगो की बैटमोबिल्स, जो थोड़ी बहुत गेम से कनेक्टेड भी है। कैसे, वो मैं वीडियो में फर्दर एक्सप्लेन करूंगा। बट कौन सी बैटमोबिल, वो दिखाने के लिए अनबॉक्सिंग स्टार्ट करेंगे। तो ये मैंने ऑफिशियल लेगो पार्टनर से लिया है, लेगो बाय ब्रिक हाउस। नो सी नो डी, सो वी हैव टू। गाइस, इतनी ज्यादा पैकेजिंग के साथ आया हुआ ये पैकेज निकला है। पैकेजिंग के लिए ध्यान तो बहुत प्यारा रखा है। और ये बैटमोबिल कौन सी है? सबसे ज्यादा पिटी हुई बैटमैन मूवी से बैटमैन एंड रॉबिन की बैटमोबिल। लेकिन इसका रेलेवेंस क्या है भाई? ये मूवी बनी ही मर्केंडाइज वगैरह बेचने के लिए थी, और अभी तक आप ये देखो, ये मर्केंडाइज बिक रहे हैं। और इसका इतना बढ़िया रिवाइवल हुआ है ना इस टाइम पे लेगो बैटमैन लेगेसी ऑफ द डार्क नाइट गेम के साथ, कि पीपल आर नाउ लाइकिंग इट इन द गेम। बैटमोबिल भी और ये वाला बैट सूट भी, दिस पर्टिकुलर वन। मैं आपको डिटेल्स बता देता हूं। ये लेगो ने स्पेसिफिकली अभी सिर्फ और सिर्फ इस गेम के लॉन्च के साथ निकाली है, लेगेसी ऑफ द डार्क नाइट के साथ। ऐसा क्यों किया है? क्योंकि इसके अंदर है एक कोड जो इस गेम में सेम बैटमोबिल होगी, उसको गोल्डन बैटमोबिल बना देगा। ये सिर्फ उन लोगों को मिल रहा है जिन्होंने एक्चुअल में फिजिकल लेगो की बैटमोबिल्स खरीदी हैं, एंड आई एम वन ऑफ देम। तो मैं आपको इन गेम भी दिखाऊंगा और इसमें भी दिखाऊंगा बिल्ड करके। जॉर्ज क्लूनी बैटमैन, बैटमोबिल, बैटमैन और प्राइसिंग वगैरह हर एक चीज। इसके अंदर कोड है, तो आप लोग मेरा कोड चोरी नहीं कर पाओगे, सो डोंट वरी अबाउट इट। बट बिल्ड जरूर देखना, यू विल बी रियली इंटरेस्टेड इन व्हाट लेगो कैन डू। Let me drive like a man is supposed to. A Batman.
काफी बढ़िया भाई, मजा आ गया, गुड जॉब। You'll see. Oh yes. Oh man, I just built this car in normal Lego and now look at this in gold. Make your way to Gotham Village. Well, we should be alright if we watch each other's backs. Let's check this car out. Batman खुश है भाई चलाते हुए। मुझे फर्क पड़ता नहीं है ऐसे गाड़ी ठोकने में, ये वाली। नाइस।